चेक करो दोस्तों, एक पासे 22 मॉडल है तो एक पासे 2002 मॉडल आ मैक्सी 385 ट्रैक्टर है जी दोनों। तो दोनों का टोचर मुकाबला हो रहा जी। इस तो पहले इन्हों का मैं पार्ट 1 पाया, उन्हें ट्रैक्टर की साइड चेंज सी, ठीक है। जिधर 22 है इधर 2 सीगा ते जिधर 2 इधर 22 सीगा। हुण साइड चेंज की है तो जनाब हुण भी परकन जिहड़ा ना 2002 मॉडल नवे मॉडल 22 नूं हिलन नहीं दे रहा। चेक करो दोनों ट्रैक्टर पावरफुल मशीनां ते जिवें कि तुसीं वेख ही सकदे हो। ते पर लेकिन जिवें जोर मार रहा ना 2002 मॉडल इवें 22 नहीं मार रहा, ठीक है। जान दोवें नहीं दे रहे एक दूजे नूं। आ लै गया जी 2 मॉडल जी।